अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। तो आज के इस छोटे से ब्लॉग में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ रेनी डे। यहाँ पे हुई है जी बारिश। तो इस टाइम जो है सुबह के तकरीबन 6:50 हैं और हम ऑफिस की तरफ जा रहे हैं। तो बारिश जो है वो सुबह सुबह हुई है, अर्ली मॉर्निंग लाइक 3 AM। और वेदर फोरकास्ट वगैरह में बिल्कुल भी बारिश का नामो निशान नहीं था। हम सब सरप्राइज हो गए, इतनी तेज़ बारिश हुई, इतनी तेज़ बारिश हुई। और आप देख सकते हैं कि रोड्स पे काफ़ी पानी भरा हुआ है। और सऊदी अरब में यही इशू है कि जब जब बारिश होती है तो आपको रोड्स पे बहुत सारा पानी खड़ा हुआ नज़र आएगा, क्योंकि यहाँ ड्रेनेज का काफ़ी इशू रहता है। और यही वजह है कि यहाँ पे बहुत जल्दी फ्लड्स भी आ जाते हैं। खैर टूअल में तो इतना नहीं आता, क्योंकि यूनिवर्सिटी है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। जहाँ कहीं भी पानी नज़र आता है या जहाँ कहीं भी थोड़ा बहुत ड्रेनेज का इशू होता है तो वहाँ पे पंप्स वगैरह के थ्रू पानी हटा दिया जाता है। और ये यहाँ पे मैं अपनी फेवरेट प्लेस पे आ चुकी हूँ। बारिश की वजह से देखिए आसमान पे स्टिल बादल छाए हुए हैं और तकरीबन 7:30 का टाइम है ये। तो जहाँ मैं वॉक करने आती हूँ वहाँ पे मट्टी वगैरह नहीं होती है, लाइक क्लीन एंड नीट जगह है जो पेवमेंट से बनी हुई है। तो इस वजह से मैं आ गई थी, अदरवाइज हर जगह पे पानी जमा होने की वजह से काफ़ी कीचड़ वगैरह था और काफ़ी मिट्टी थी। खैर सैंड ही सैंड होती है, आपको पता है कि कपड़े जूते और अबाया वगैरह गंदे हो जाते हैं, इस वजह से थोड़ा अवॉइड कर रही थी मैं। बट फिर भी जब मैंने देखा कि समंदर का व्यू इतना खूबसूरत दिख रहा है और ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हो, तो मैंने कहा कि नहीं, वॉक को स्किप नहीं करना मैंने। और ये मौसम तो खैर एंजॉय करने का होता है। और यहाँ पे बारिश भी नसीब से मिलती है हमें सऊदी अरब में, स्पेशली या जिद्दा में कह सकते हैं कि इस दफ़ा बहुत ही कम बारिशें हुई हैं। टूवल में ये इस साल की पहली बारिश है। तो मैंने ट्राई किया था कि मैं जितना जूम करके ना समंदर को कैप्चर कर सकूँ करूँ, बट आई थिंक थोड़ा ब्लर हो गया था। बट इट्स फाइन। बट समंदर का जो कलर सच में नज़र आ रहा होता है ना, पर्सनली आप देखते हैं वैसा कैमरा कैप्चर नहीं कर सकता, बट बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू होता है। तो मैं आपको वो जगह भी दिखाऊंगी जहाँ पे मॉर्निंग में वॉक करती हूँ, बिल्कुल नीट एंड क्लीन होती है। और ये समंदर के अंदर कुछ प्लांट्स वगैरह आई थिंक उगे हुए हैं जो यहाँ पे दिखते हैं, बट क्योंकि ये स्टार्ट बिगनिंग है समंदर की इस वजह से। और मिड में जाके तो खैर ऐसा कुछ भी नहीं है, बट स्टार्टिंग में ये झाड़ियाँ और थोड़े बहुत प्लांट्स हैं। तो ये है जो पेवमेंट जहाँ पे वॉक करती हूँ। देखिए बारिश के पानी की वजह से ये साफ सुथरी हो गई है, यहाँ पे कोई डस्ट धूल मिट्टी कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे तकरीबन मेरा टाइम गुजरता है 20 से 25 मिनट, कभी कभी हाफ एन आवर भी। और ये देखें जी यहाँ पे ना इनको बैरिकेड किया हुआ है, क्योंकि ये जो यूनिवर्सिटी है आपको मैं पहले भी कई बार बता चुकी हूँ कि समंदर के अंदर है, तो इसलिए किनारों पे बहुत से पत्थर रख के बैरिकेड किया हुआ है इन्होंने। यहाँ पे जी हम आ गए थे स्टूडेंट्स बिल्डिंग में, जो है बिल्डिंग 16। मैं, मेरी सिस्टर और मेरी कलीग, उसको करना था अपना मोबाइल ठीक करवाना था, सॉरी IT स्टोर में देना था। तो साथ में हम लोग भी आए क्योंकि इसी टाइम लंच ब्रेक होता है। तो इस एरिया मैंने आपसे पहले कभी शेयर नहीं किया। यहाँ पे स्टूडेंट्स बिल्डिंग है लेफ्ट एंड राइट साइड पे, और बीच में यहाँ पे STC का ऑफिस है, लाइक टेलीकम्युनिकेशन का एक IT स्टोर है, और एक यहाँ पे सुवेनियर की शॉप भी है। मैं अगर कभी जाऊँगी तो आपसे शेयर ज़रूर करूँगी। अभी हमारे पास शॉर्ट टाइम था, लाइक हम बेसिकली मौसम को एंजॉय करने के लिए ही यहाँ पे आए थे। और यहाँ पे आपको बारिश वगैरह ज़्यादा नज़र नहीं आएगी क्योंकि ये इंटरनल एरियाज़ हैं। और जहाँ कहीं एक्सटर्नल है वहाँ पे थोड़ा बहुत लाइक आपको कीचड़ मिलेगा, बट लिटरली काउस के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ही जल्दी उन्होंने सफाई करवा दी थी। तो क्योंकि अभी ये दोपहर 1 बजे का टाइम है, इस वजह से जो पानी था वो धूप की वजह से ड्राई हो चुका है। अभी आपको धूप भी नज़र आ रही होगी। तो यहाँ पे जब मेरी कुली का काम ख़त्म हुआ तो फिर हम चले गए थे अपना लंच लेने। सबसे पहले हमने लिए थे जी डोनट्स, उसके बाद हमने लंच किया, फिर हम गए थे टिम हॉर्टन्स। तो वॉइस ओवर मैं अपना यहीं पे ख़त्म करती हूँ, आप वीडियो को देख के एंजॉय कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।